अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास 250 हाईजेट कार्गो हाईवी। तो इसमें मसला ये आ रहा है, इसमें सबसे पहले तो चेक लाइट जल रही है और दूसरा मसला ये है कि गाड़ी में मिसफायर बहुत है। मतलब गाड़ी में पिक भी नहीं है और मिसफायर कर रही है गाड़ी, मतलब जैसे कोई प्लग शॉर्ट हो या कॉइल शॉर्ट हो या कोई और मसला, मिसिंग कर रही है गाड़ी। तो सबसे पहले तो हम इसको डायग्नोस करेंगे कंप्यूटर से, तो उसके बाद देखेंगे क्या कोड है, उसके बाद जो है हम इसमें काम करेंगे। जी तो हमने डायग्नोस किया, इसमें 4 कोड आ रहे हैं। इसके अंदर सिलेंडर 3 मिसफायर, सेकंड अनस्टेबल इंजन और स्टॉप इंजन, और एक और कोड है जैसे कि आपने कंप्यूटर में देखा। इसके अंदर हमने कॉइल चेक कर ली, इसके प्लग्स चेक कर लिए, सारी चीज़ें ओके। तो लास्ट में हमने कंप्रेशर टेस्टिंग की है, तो आप देख सकते हैं लगा हुआ है। इसको ऐसे ऐसे आप देख सकते हैं, चाबी नहीं जी। तो अब ये 3 सिलेंडर में हमने कंप्रेशर टेस्टिंग लगा लिया है। अब सेल्फ लगा के चेक करें। देख सकते हैं आप, बाकी के सिलेंडर में देख सकते हैं आप 30 प्रेशर आ रहा था, बाकी में भी काफ़ी कम है। तो हम इसका इंजन खोलेंगे, इसकी वॉल्स वगैरह में मसला लग रहा है, तो इंजन खोलेंगे फिर देखते हैं क्या मसला है। ये तो आप देख सकते हैं तकरीबन हेड वगैरह इसका खुल चुका है और बस के में हम लगा देंगे ताकि डब्बू अलग ना हो। उसके बाद हेड बाहर निकालेंगे, चेक करेंगे क्या मसला है। और इसमें साउंड का भी मसला आ रहा था, आप ये देख सकते हैं इसकी केमें भी कटी हुई हैं यहाँ से, और दूसरे केम के जानिब आ जाएँ तो दूसरा केम भी काफ़ी कटा हुआ है, ये देख सकते हैं। तो केम भी इसके कटे हुए, केम भी इसकी नहीं डालनी पड़ेगी ताकि साउंड भी अच्छा हो जाए। और देखते हैं खोलने के दौरान जो जो चीज़ें नज़र आती है, जैसे पाइप वगैरह, वाटर पंप या और दीगर कोई भी चीज़ें ख़राब हो तो हाथ के हाथ बदल दें ताकि बाद में परेशानी ना हो, दोबारा कोई चीज़ वापसी फिटिंग ना खुले। हेड निकाल लेंगे बाहर जी। तो हम ये हेड निकाल रहे हैं, चलो हेड निकाल दो, कैप लगा दिया, ये हेड निकल गया। इधर पलट दो इसको। कंप्रेशर पहला सिलेंडर ये वाला है, थर्ड सिलेंडर काम नहीं कर रहा था, ये देखें जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हेड का काम हो गया था, हेड हमने लगा लिया है, टाइमिंग बांध ली है। हमने कहा टाइमिंग आपसे शेयर कर लें। तो ये देख सकते हैं ये इसका डिस्कलर है, ये क्रेन का डिस्कलर है और इसके ऊपर थोड़ी सी मार्किंग भी हुई है। और टॉप पे पिस्टन, और इस जानिब आ जाएँ तो इनटेक के जानिब यहाँ पे भी डिस्कलर है और इस लाइन से मिलेगी। और यहाँ पे आ जाए तो एक डॉट है, यहाँ पे भी डिस्कलर है। यहाँ से यहाँ तक इसकी जो है 9 कड़ियाँ हैं। अगर लाइन मिट जाए, निशान मिट जाए तो 9 कड़ियाँ आपने गिन लेनी है। और एग्जॉस्ट वाला जो है वो खुलने की बाद की पोजीशन में, इनटेक वाला दबने की पोजीशन में, ठीक है। तो ये इसका है, ये आप देख सकते हैं। तो फिटिंग जारी है। फॉल्ट आपने देख लिया था, इसमें से वॉल का फॉल्ट निकला है। हेड का काम हम करवा लिया, इसमें नए वॉल डलवा लिए, केम का भी काम करवा लिया। इंशाल्लाह भी सारी फिटिंग जारी है, फिट करते हैं फिर आपको दिखाते हैं जी। तो आप देख सकते हैं तमाम फिटिंग हो गई है हाईजेट की, पानी वानी पूरा कर लिया है। और अब गाड़ी स्टार्ट करेंगे। गाड़ी स्टार्ट हो गई, एसी ऑन है, एसी बंद कर दो। स्टार्ट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, देख सकते हैं। गाड़ी स्टार्ट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, सेट हो गई। गाड़ी के अंदर जो मिसिंग आ रही थी वो भी देख सकते हैं, खत्म हो गई, वाइब्रेशन वगैरह सब ओके हो गई।